अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही आसान खांसी के लिए रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो बहुत इफ़ेक्टिव है, क्योंकि मैंने इसको आजमाया हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसको बनाने के लिए मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इसको हम बिल्कुल बारीक पीसेस में काट लेंगे। यहाँ पर मैंने एक ऑरेंज लिया है, इसका जूस निकाल लेंगे हम और इस जूस में कटा हुआ अदरक डाल लेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून हनी ले लिया है। हनी डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो रेमेडी है इसको मैंने बस एक दिन के हिसाब से बनाया है। आप इसको सुबह और शाम 2 टाइम में आप इसको फिनिश करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक कंटेनर में डालकर इसको 24 आवर्स के लिए छोड़ देंगे। 24 आवर्स बाद आप इसको स्ट्रेन कर लें और ये जो जूस है सुबह और शाम 2 टाइम आपको पीना है। ये रेमेडी को 3 से 4 दिन ट्राई करें, आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी।